एक अच्छे, अच्छे ब्रेकफास्ट बिकॉज सारे आजकल अपना हेल्थ कॉन्शियस है तोहन के सवाल आता होगा कि मेरे वास्ते सब तो अच्छी चीज की है मैं ऐसा ब्रैकफस्ट लवान मेरे वजन में भी कंट्रोल में रखे और नाल ही मैंने एनर्जी पूरे दिन नहीं दे तो आज अब एक ऐसी फूड बारे गल हैं जिरा कि बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट हो सकता है खास तौर पर जो वेट लॉस डाइट पर जाना चाहते हो तो एक सुपर फूड है ओट्स अब आप गल करे कि ओट्स किमें तो सारा दिन एनर्जेटिक रखता है फुल रखता है और वेट लॉस तो के मदद कर सकता है मैं हां टाइश भरने वैसल सब तो देखिए कि ओट्स के इनग्रीडेंट्स होंगे की कंपाउंड होंगे जिरा कि वेट लॉस मदद कर सकते हैं ओट्स के सोलूबल फाइबर्स सोलूबल फाइबर थोड़े पेट में जाके एक जेल लाइक सबसटैंस बनाते हैं जिदी वजह ज स्टमक एमटी टाइम है यानी कि खाना ज्यादा है वो थोड़े पेट के दे ज्यादा देर तक रहता है जल्दी पेट खाली नहीं हों एंड यू फील फुल जो तो बार बार भुख लगती है तो ओट्स अच्छा ऑप्शन हो सकता है इसके अलावा जो ओटल फाइबर होंगे है वो फैट की एबजॉर्ब्शन कट करता है जो फैट कट एबजॉर्ब होने इट विल हैूज वेट इस अलावा तो जो आप गल करिएोटीन की जो ओट्स के प्रोटीनस होंगे है वो तो ज़्यादा देर तक सटाइटी तो देते दे हैं और गट को ज्यादा हेल्दी करने तो करते हैं बिकॉज प्रोटीनस जे हैं ओट्स केजीली एसिमिट होंगे हैं बॉडी के मैं देखा है कि बहुत स्पेशली गर्ल्स जिना प्री सिंड्रोम सिड्रोम वॉटर रिटेंशन होंगी है नो uh, you know, हाथ और पैरों के लगता है कि सोजिश आ गई है अखों के नीचे थोड़े यूनो वॉटर बैग्स पाते हैं तो उस कंडीशन के ओट्स जे हैं बहुत मदद कर सकते हैं बिकॉज ओट्स थोड़े शरीर केॉटर रिटेंशन कट्ट करते हैं एंड दे कैन एक्ट लाइक अ डायोरैटिक ओट्स बहुत सारे तरीकों के अपने डाइट में शामिल कर सकते हो बिकॉज जिमें पोस्ट वर्कआउट जो थोड़े को सिर्फ प्रोटीन शेक पीन का टाइम हों बट यू कैन रूएज दो चम्मच ओट्स से जोड़ा ओट पनीर हों अपनी स्मूदी के पा सकते हो तीन ओट्स का चीला बना सकते हो ओट की समूदी बना सकते होसा ओट्स बना सकते हो मिल्क एंड ओट्स ले सकते हो दैट विल गिव यू अ परफेक्ट ब्रेकफस्ट ओट्स के जे आप हंड्रड ग्राम्स ओट मील की गल करिए जिड़ी फॉर्म के आपू बाजार खरीद के ला ले लेके आए जी बन जाता है सो बहुत घट कैलरीज होंगे सो इट हैज ओनली सिक्सटी टू सैवनटी कैलरीज वेद हंड्रेड ग्राम्स के सो कैलरीज का घट है ही है लेकिन ये फाइबर होंगे है एंड इट इज वेरी वेरी लैस इन कोलैस्ट्रॉल सो इट इज नियरली जीरो कोलैस्ट्रॉल सो ओट्स में तुम अपनी डायट में शामिल करो परिकुलरली इन योर ब्रेकफस्ट और सारा दिन तुम चुस्त और तंदुरुस्त रहते हो और एक